ये एक इजरायली मेड राइफल जिसकी कार्ट्रिज का साइज है 5.56 इंटू 45 इस राइफल की गिनती दुनिया की सबसे प्रिसाइज राइफल में से किया जाता है। इस राइफल से 750 से 900 राउंड पर मिनट फायर कर सकते हैं। दुनिया भर में IWI TAR-21 असॉल्ट राइफल अपनी रिलायबिलिटी और इजी मेंटेनेंस के लिए मशहूर है। इस राइफल को बनाने के लिए जिस तरह की मटेरियल यूज किया जाता है उससे जंग लगने की चांसेस बहुत कम रहता है। हालांकि TAR-21 के अलावा उसकी और भी कई सारे वेरिएंट्स हैं, जैसे G TAR-21, C TAR-21 एंड STAR-21।